हेलो दोस्तों, मैं आज लाइव आया हूँ क्योंकि हमारे गांव में आज सुबह सुबह से बारिश हो रही है। तो मुझे लगा शायद मैं आप लोगों के बीच में आऊँ और बारिश को दिखा सकूँ। और बारिश के बारे में यही कहना है कि बारिश का जब कभी आप बड़े हों या छोटे हों हमेशा आनंद लें, क्योंकि जब आदमी छोटा होता है तो वो बारिश का महत्व नहीं समझता। जब वो बड़ा होता है और नौकरी पे जाता है उसके बाद उसको बारिश बारिश और समय का बहुत कम चांस मिलते हैं उसे जीने के लिए बारिश के साथ। इसलिए आज सुबह सुबह से बारिश हो रही है हमारे यहाँ, और मैं नहा भी लिया एक बार सुबह से। और जितने भी लोग आए हैं उससे वो लोग मुझसे जुड़े और बारिश का आनंद लें। बहुत ही सुंदर नज़ारा बारिश का। सुबह सुबह से बारिश हो रही है आज। आज लगभग सुबह 2 बजे से बारिश हो रही है आज। और ये हमारा गांव है। ज़्यादा से ज़्यादा लोग जुड़े। बारिश हो रही सुबह से। जब ये हमारे घर के आंगन में एक नीम का पेड़ खड़ा हुआ है, ज़्यादा से ज़्यादा लोग जुड़े। और बारिश भी बहुत आनंद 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 वाली हो रही बारिश। बहुत ही सुंदर बारिश का मौसम। बारिश बहुत ही बहुत ही सुंदर बारिश हो रही है। सुबह से बारिश हो रही है हमारे यहाँ पर। मैं नहा चुका हूँ तो अब नहीं नहाऊंगा। सुबह सुबह से 2-3 बार बारिश होती हुई है, तो एक बार बारिश में मैं नहा भी चुका हूँ। तो अब मुझे लगता है अब मुझे नहाना नहीं चाहिए बारिश में। अब मैं ये बारिश आप लोगों को दिखाना चाह रहा हूँ, जिससे कि आप जहाँ के भी हों वहाँ से आनंद लें बारिश का।